guys, good afternoon. वेलकम टू एक्सट्रीम एक्सप्लोरर। आज हम लोग बाइक लाने के लिए जा रहे हैं, सर्विस के लिए दिए थे। तो लास्ट 3 डेज से सर्विस हो रहा था, अभी जस्ट कॉल मिला तो बोला कि जाके लेके आएंगे। एंड बाय द वे माय डॉटर मंजरी से हाय। तो दोनों साथ में जा रहे हैं, जाके उधर देखेंगे कि क्या चाहिए क्या नहीं है और क्या डालना है, क्या एक्सेसरीज लेना है, उसके हिसाब से सब देख रहे हैं। चलो देन उधर सर्विस में ही सीधा मिलेंगे। ऑटो से जा रहे हैं बाइक लेने के लिए, नहीं तो आते वक्त थोड़ा प्रॉब्लम है, 2 गाड़ी लेके गए तो इसके लिए बहुत दिन के बाद, बहुत सालों के बाद ऑटो में बैठे हैं। हाँ, नियर बाय आ गए। कॉइल चेंज किया और पूरा 4 को ऑन किया है। हाँ, उसका दोनों बेरिंग चेंज किया हम लोगों ने, ग्रीसिंग किया इसको। नया ही डाला है। ओके, और 4 ऑयल और ऑयल दोनों। और पैरेलली पीछे का कुछ टायर का कुछ बेरिंग कुछ चेंज किया है हम लोगों ने, खाली चेक किया है और ग्रीसिंग हुआ है। ओके, और फुल टैंक क्लीन करके फ्यूल इंजेक्टर पूरा कॉटन बॉडी और इंजेक्टर पूरा क्लीन किया है। और इसका सिंगार पूरा खुल के सिंगाम बोला तो क्या है इसमें? ओके, हाँ, सिंगार। ओके, सिंगार के जो निडल बेरिंग आते हैं, हाँ, वो पूरा क्लीन करके ग्रीसिंग किया है। और उसका ड्रैगलिंग करता है। ड्रैगलिंग में जो नीचे वाला जो, ओके, सिंगार के ऊपर वो भी सील होता है। आपको इम्पैक्ट जो बैठेगा ना वो कम बैठेगा। ओके सचिन, और एक बात, वो पीछे का हम लोगों ने उसका कुछ ऑयल चेंज कुछ नहीं आता ना उसको, शॉक ऑब्जर्व करना है ना, ये 1 टाइम यूज है। ओके, वो कंडीशन है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। वो कंडीशन हाँ, सब टॉपअप कर दिया है, बदला नहीं है पूरा। ओके, पूरा इश्यू का एक्सीलेटर के साथ सब वर्क करके देखा है। ओके, और एजीएस का भी एक्सीलेटर सब वर्क करके देखा है। और एजीएस मॉडल का वर्क कर रहा है। परफेक्ट। और दोनों का शू चेंज किया हम लोगों ने, ब्रेक शू चेंज किया है, दोनों किया है। तो वो चेंज किया, वो मुझे चाहिए था। ओके, और दूसरी बात, इसके लिए मैंने एक्स्ट्रा क्लच एंड ये डालने के लिए बोला था। मैं तो इसको क्लच और क्लच केबल एक्सलेट कॉटन केबल तो मैंने नया डाल दिया है। हाँ, क्लच केबल तो मैं इधर से 5 किलोमीटर मतलब इधर से साइलेंसर को हो जाएगा। ओके, यहाँ से कैरी करके लेके जाएगा। दूसरी बात जैसे है, क्लच केबल तो मेरे ख्याल से आपको प्रॉब्लम नहीं करेगा। इवन एक्सलेटर भी नहीं करेगा। वो तो नया डाल दूँगा ये। तो इसके पहले आपने क्लच केबल तो नया डाला तो है। क्या बोलते हो आप? तो जरूरत नहीं है, कैरी करूँ या जरूरत नहीं है? कैरी कर, फिर कौन सा, दोनों भी कर लूँ या एक ही करना है? दोनों क्या करना है? ओके फाइन। और एक काम कीजिए, ये टोटल केबल जो है वो पुराना लेके आपके पास अवेलेबल है? मतलब आपका नया निकाला हुआ है ये, उतना मुझे नया और इसके साथ में किया है कि नहीं? तो आपको दोनों चेंज करोगे आप या एक ही है, हिमालयन को एक ही आता है? तो एक ही चेंज करोगे आप? और कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और कुछ करना है? आपको टायर बोला तो नहीं हुआ है, अभी देखेंगे, मैं बाहर करवा के लेता हूँ। बाकी तो आपने टेस्ट राइड लेके देखा, ठीक है, कुछ इशू नहीं। अभी एक तो फाइन है। चलो, अभी ये जो मैंने इंजन ऑयल चेंज किया था वो लगभग 700 to 800 किलोमीटर रन हुआ है। तो उसको अभी 800 किलोमीटर। तो अभी मुझे आगे किधर कब चेंज करना पड़ेगा? आपको कंपनी तो बोल रहा है 10,000 10,000। 10,000। ओके, आप बीच में कैसा कीजिए और टॉपअप चेक करिए।
टॉप अप कितने किलोमीटर के बाद टॉप अप चेक करना पड़ेगा मुझे? कम से कम एक 1,500-2,000 किलोमीटर होने के बाद आप top मीन्स नियर बाय 2 to 3,000 किलोमीटर के बाद एक बार टॉप अप चेक करना है, तो उसके लिए ऑयल कैरी करना पड़ेगा मुझे। carry करवाना। ये एक आधा 1 लीटर या 1 लीटर का? लीटर पूरा change होगा। फाइन। और मेरे ख्याल से टॉप अप के बीच में करवाना पड़ता है। डन सर, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट। चलो जाके आते हैं हम लोग, चलो बाय बाय। यस थैंक यू। गाड़ी तो बढ़िया लग रहा है, चलो क्लच ओके, एक्सीलरेटर स्मूथ आ रहा है। इसके बाद में ब्रेकिंग अभी तक उतना परफेक्ट नहीं लग रहा है, एक बार चेक करना पड़ेगा। हे भगवान, ये गर्मी। करवा दिया जनरल चेकअप, ग्रीसिंग, फोर्क का ग्रीसिंग करके लिए, क्योंकि इसके पहले मैंने सर्विस भी करके लिया था, तो ज्यादा कुछ मेजर नहीं था। अभी हम लोग आए हैं आगे का टायर देखने के लिए। पीछे का टायर तो लास्ट 700-800 किलोमीटर के पहले ही डाला था, अभी आगे का एक डालना है। बंदा गया अंदर, लेट्स सी क्या होता है। चलो टायर मिल गया, गाड़ी का टेस्ट राइड हो गया, गाड़ी तो सब स्मूथ एंड फिट एंड फाइन हो गया पूरा। अभी रहा एक्सेसरीज लेना है। हुआ ठीक था। ओके, कैसे जाके आते हैं या जाके आए ऑलरेडी? मैं नहीं गया, अभी जाके आता हूँ। जाके आ जाओ ना एक बार, हाँ, रिव्यू ठीक दे दो मुझे कैसे हुआ है, क्या हुआ है। एक राइड के बाद वो आएंगे तो मिलेंगे। अब्दुल भाई, इज इट ओके? क्या लग रहा है, कुछ डिफॉल्ट या कुछ एकदम बढ़िया है। कुछ बोलना है मैकेनिक को? कुछ नहीं, बराबर है। कुछ जरूरत नहीं है। पावर भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, बढ़िया है। वो मेरा गाड़ी है ना, पावर तो अच्छा रहेगा। अच्छा हुआ है। ओके डन ना। बाकी ये क्यों डाला है? ओ नहीं, वो एक्चुअली वॉशिंग के वक्त है ना, मैंने बोला था हाँ, डाला कि ये करो करके, क्योंकि वो एक ऑलरेडी खराब हो गया, वो एक स्पेयर मंगाया था, फिर वो रिप्लेस किया हम लोग। इसके लिए टायर चेंज किए, पीछे का तो ऑलरेडी नया है। इंजन ऑयल 600-700 किलोमीटर पहले चेंज किया था, उसका तो जरूरत नहीं है। जरूरत नहीं है। अभी आपको 10,000 रनिंग के बाद ही करना है, फिर भी मैं टॉपअप देखते जाऊंगा, बीच में नहीं चेंज करूंगा ऑयल, चेंज मत करो, टॉप अप करो बस। सिर्फ टॉपअप करूंगा। वो सचिन ने बोला है मुझे कि कैसे देखना है, चेक कैसे करना है, एक बार करेंगे, वो करेंगे ना, परफेक्ट हो गया है। करेंगे ना। एवरीथिंग ओके, आराम से सेफ राइड। यस सर, चलो देन, हाँ चलो, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट। टेक केयर। हाँ यस भाई। सर जी, एंड ऑफ द डे, एंड ऑफ द डे नहीं, जा रहे एक्सेप्ट फॉर फ्यू थिंग्स। अभी कटिंग विटिंग करना। कल रात को 3 बजे मुझे उठ के ऐसा लग रहा है लद्दाख कब जाना है, कल जाना है, कल जाना है। ओ बहुत एक्साइटेड है, बहुत बोल तो बहुत एक्साइटेड है। गाड़ी रेडी है, लगेज रेडी है, सब कुछ रेडी है, जस्ट फर्स्ट में राह देख रहे हैं, फर्स्ट में। और मजा आने बाकी वाला है। और कुछ पेंडिंग तो कुछ नहीं है ना? पेंडिंग तो कुछ नहीं, हो गया है। बाइक का डॉक्यूमेंट्स वाला आप चेक कर लेना। वो मैं कर रहा हूँ, लिस्ट बनाया है और फाइनल लिस्ट बनाया है कल इवनिंग बैठ के। जो करना है पेंडिंग है वो उतना खत्म करना है, वो लिस्ट वो हो गया तो हो गया। चलो देन, सी यू गाइस, बाय बाय। चलो घर आ गए, सब काम, सर्विस, टायर्स, थोड़ा पर्सनल भी एक दो काम था, वो सब खत्म करके मॉर्निंग नहीं बोल सकते, समवेयर 12 o'clock
निकले थे. नाउ इट्स 6:30. चलो देन, सी यू. बस don't forget to subscribe. Bye bye, take care.